नमस्कार माँ बच्चा में आप सबका स्वागत है। सर्दी के मौसम में बच्चों को कफ नहीं हो, खांसी नहीं हो, ऐसा हो नहीं सकता है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है पेरेंट्स को जब बच्चों को खांसी होती है। तो सेम मेरे साथ भी प्रॉब्लम हो रही है, मेरी बेटी को भी खांसी होती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है कई बार। सो हम उसके लिए पहले हम घरेलू उपचार के साथ जाते हैं, उसके बाद अगर सही नहीं हो रही है तब उसके बाद हम जाकर डॉक्टर को दिखाते हैं अगर रिलीफ नहीं मिल रहा है तो। बट 90% केसेस में उससे जो हम होम रेमेडीज अपनाते हैं उससे उसको आराम मिल जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ होम रेमेडीज़ के बारे में जो कि स्पेशली काम आने वाली हैं कफ में। जब बच्चे को खांसी हो रही हो, कफ बन रहा हो, कंजेशन हो रहा हो, बच्चे की कफ की वजह से सोते समय अजीब सी आवाज़ आ रही हो, तो क्या करना चाहिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर थोड़ा भी अच्छा लगे लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आपको इस रेमेडी से हेल्प मिलती है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे। वैसे आई एम 90% श्योर कि इससे आपके बच्चे को रिलीफ मिलेगा। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। ओके सो वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगी, कोई भी होम रेमेडी हो, भले वो सर्दी की हो, खांसी की हो, अगर आप उसको इस इनिशियल स्टेज पे अप्लाई करेंगे बच्चे को, मतलब कि जैसे ही आपको सिम्टम दिख रहे हैं कि बच्चे को सर्दी स्टार्ट हो रही है या खांसी स्टार्ट हो रही है, अगर आप इनिशियली अगर होम रेमेडी को उस टाइम पे बच्चे पे अगर अप्लाई कर देंगे तो आपको तुरंत इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, तुरंत आपको उसके रिजल्ट्स मिल जाएंगे। लेकिन अब 7-8 दिन हो गए बच्चे को सर्दी हुए, खांसी हुए, तो फिर आप उसके बाद होम रेमेडीज को अप्लाई कर रहे हैं तो उस टाइम पे बहुत कम है कि होम रेमेडी काम करें। फिर उस टाइम पे आपको डॉक्टर के पास ही जाना पड़ेगा, एंटीबायोटिक से ही वो सही होगा। ओके सो बात शुरू करते हैं। सबसे पहले छोटे बच्चे की जो कि 6 महीने से छोटे हैं, जिनको हम कुछ खिला नहीं सकते, दे नहीं सकते, अगर उनमें कफ की प्रॉब्लम है तो आपको क्या करना है। तो जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए जो मैं रेमेडी बता रही हूँ एक्चुअली हमारे यहाँ यूज करते आए हैं। उसमें क्या करते हैं आप, जैसे एक तवा लीजिए, तवा को आपने गैस पे रखा, मीडियम फ्लेम पे रखा और उसमें आप अजवाइन डालिए। अब कई लोग पूछते हैं अजवाइन क्या होता है, तो अजवाइन कैरम सीड्स करके आता है, मैं एक फोटो यहाँ लगा दूंगी तो आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा कि होता क्या है। तो जैसे ही आप गरम तवे पे, जब गरम हो जाएगा तवा, उसके बाद ही आपको उसमें अजवाइन डालना है। तो जैसे ही आप अजवाइन डालेंगे तो धुआं छोड़ेगा। साथ में क्या करिए, एक कॉटन का कपड़ा लीजिए, उसको आप ऐसे लपेट लीजिए। बहुत वर्क करता है ये रेमेडी, छोटे बच्चों के लिए बता रही हूँ मैं, जो 1-2 दिन के हैं, खांस रहे हैं तो उनके लिए। तो जो धुआं उड़ेगा, धुएं को आपको एक्चुअली उस कपड़े में ऐसे लेना है। बेसिकली हम यहाँ पर बच्चे की सिकाई कर रहे हैं, रात को सोने से पहले आपको करना है। तो ये आपने धुआं उसका लिया और जल्दी से बच्चे का जो चेस्ट है उस पे आपको इसकी सिकाई करनी है। बैक पे भी आप सिकाई कर सकते हो। तो इससे क्या होगा, जो भी कफ जमा हुआ है बच्चे के चेस्ट पे, बैक पे, वो सारा मेल्ट हो जाएगा। क्योंकि जो छोटा बच्चा है उसको एक्चुअली हम कुछ खिला पिला सकते नहीं है, तो इस तरह की रेमेडी काम आती है। और ये रेमेडी एक्चुअली हमारे यहाँ चली आ रही है। जब भी किसी छोटे बच्चे को सर्दी जुकाम हो जाता है, खांसी होती है, तो हम एक्चुअली उसको अजवाइन का सेक ही देते हैं। ये रेमेडी है जो कि स्पेशली छोटे बच्चों के लिए है। अब बात करते हैं अगले रेमेडी की, जिसे कि आप छोटे बच्चे पे ही अप्लाई कर सकते हो। तो इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। सरसों का तेल लीजिए, उसमें थोड़ा सा अजवाइन डालिए और थोड़े से मेथी के दाने डालिए, उसको बॉईल करिए। जब वो अच्छे से बॉईल हो जाए उसके बाद आप उसको गुनगुना करके, गुनगुना ही सोने के पहले बच्चे के चेस्ट पे, बैक पे, तलवों पे लगा दीजिए, फिर ढककर सुला दीजिए। बस एक चीज का ध्यान रखिए कि इसको लगाने के बाद बच्चे को हवा में नहीं रखना है, इसलिए यही कहा जाता है कि रात के सोने के पहले लगाइए, जिससे कि बच्चा ढका हुआ रहेगा तो कुछ भी सर्द गर्म होने का चांस नहीं होगा। क्योंकि गलती यही होती है, क्या करेंगे पेरेंट्स, लगा देंगे, फिर उसके बाद ना ही उसको ढकेंगे, खुली जगह में रहेगा बच्चा, तो फिर वो सर्द गर्म की वजह से कफ बहुत ज्यादा जम जाएगा, तो वो सही नहीं होगा, उल्टी और ज्यादा खांसी बढ़ जाती है बच्चे को। ओके सो ये जो रेमेडी मैंने बताई है 6 महीने से छोटे बच्चे को तो आप अप्लाई कर ही सकते हो, साथ में बड़े बच्चे को भी कर सकते हो, भले 2 साल का हो, 3 साल का हो, 1 साल का हो, 5 साल का हो, लेकिन ये रेमेडी काम उनको भी आती है। लेकिन सिंस हम 6 महीने से छोटे बच्चों को कुछ खिला नहीं सकते, इसलिए मैंने स्पेसिफिक उनके लिए बताया है। नेक्स्ट अब बात करते हैं ऐसे बच्चों की जो कि 1 साल तक के हैं। तो 1 साल तक के बच्चे हैं या फिर उससे बड़े हैं, मतलब 6 महीने से 1 साल तक के, जिनको हम कुछ खिला सकते हैं, या फिर जो 1 साल से बड़े बच्चे हैं, उनके लिए आपको क्या करना है। उनके लिए कफ की रेमेडी ये है कि आपने थोड़ा सा पानी लिया, मान लीजिए आधा ग्लास पानी लिया, उसमें आधी चम्मच आप अजवाइन डाल दीजिए और उसको अच्छे से बॉईल होने दीजिए। जब वो अच्छे से बॉईल हो जाएगा फिर उसको छान लीजिए और गुनगुना पानी है जो आप बच्चे को पिलाइए। भले 2-2 चम्मच पिलाओ, दिन में 3-4 बार पिलाओ, लेकिन ये बहुत ज्यादा काम करता है। जो भी कफ जमा हुआ होता है गले में, नाक में, थोड़ा अजवाइन क्या होता है, गर्म होता है,
तो वो थोड़ा सा उसको मेल्ट करने में काम आता है और खांसी इससे एक्चुअली सही हो जाती है। और साथ ही अजवाइन इंडाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है, जैसे कि वो किसी को अगर गैस की प्रॉब्लम है या कुछ ऐसा है बच्चे को, तो भी आप दे सकते हो। ये अजवाइन वाली रेमेडी भी आप 6 महीने से बड़े बच्चों के साथ कर सकते हो, या 1 साल के हो, 2 साल के हो, 3 साल के हो। अब बात करते हैं 1 साल से बड़े बच्चों की, या ऐसा कह लीजिए जो बच्चा चबा सकता है उनकी, जिनको च्यू करना आता है, उनके लिए मैं बता रही हूँ रेमेडी। जीरा होता है, आप क्या करिए, कच्चे जीरा को ही, कुछ भुना वुना नहीं है उसको, कच्चे जीरा को ही बच्चे को इतना इतना चुटकी चुटकी भर दिन में 4-5 बार दीजिए खाने के लिए। इससे भी बहुत ज्यादा कफ में रिलीफ आता है। ये मैं बहुत ज्यादा करती हूँ क्योंकि हम किचन में काम करते रहते हैं। जहां भी मुझे लगता है कि मेरी बेटी खांस रही है, बस जीरा उठाया उसको दे दिया, वो खा भी लेती है। जीरा भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज्यादा हेल्प करता है बच्चे को खांसी से रिलीफ दिलाने में। किसी भी टाइम दे सकते हो आप, ऐसा कुछ भी नहीं है, खाने के पहले, खाने के बाद, रात को, कभी भी दे सकते हो। बट मैं बोलूंगी दिन में 3-4 बार दे दो, थोड़ा थोड़ा सा, एक चुटकी, तो उससे वो सही रहेगा। लेकिन बच्चा च्यू करना चाहिए। अगर बच्चा च्यू कर पाएगा उसके बाद ही इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। 1 साल से बड़े बच्चों के लिए ही एक और रेमेडी है, वो है हल्दी वाला दूध। ये आप में से काफी लोग जानते भी होंगे और ये पुराना मतलब चला ही आ रहा है, हम लोग भी पीते हैं। इनफैक्ट मुझे भी अगर सर्दी खांसी हो जाती है, मैं भी हल्दी वाला दूध पी लेती हूँ। हल्दी वाला दूध रात को सोने से पहले अगर आप देंगे तो ज्यादा इफेक्टिव रहेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, गाय का दूध हम ज्यादातर स्टार्ट कर देते हैं बच्चे को, 1 साल से बड़े बच्चों को। तो गाय के दूध में आप हल्दी डालिए बच्चे को और दीजिए। अब यहाँ पर ज्यादातर पेरेंट्स गलती क्या करते हैं, शक्कर डाल देते हैं, चीनी डाल देते हैं, बट चीनी से एक्चुअली खांसी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो इनफैक्ट कच्ची शक्कर, कच्ची चीनी देना ही नहीं चाहिए। अगर आप बच्चे को दूध में दे भी रहे हो, अगर आपका बच्चा मीठा दूध नहीं पीता है, नॉर्मली भी, मतलब हल्दी वाले दूध की बात मैं नहीं कर रही हूँ, नॉर्मली भी अगर आपका बच्चा शक्कर वाला दूध ही पीता है, तो आपको ये करना है कि दूध में शक्कर को पहले उबाल लीजिए, फिर उसके बाद ही उस दूध को दीजिए। मतलब ऐसा नहीं करना है कि आपने पहले दूध ले लिया एक गिलास में, फिर ऊपर से शक्कर डाल के घोल के दे रहे हो, क्योंकि कच्ची शक्कर से बहुत ज्यादा खांसी बढ़ती है। अब जब आप हल्दी वाला दूध बनाने जाओ तो उस टाइम पे भी आपको इस चीज का मेक श्योर करना है, कोशिश करो बिना शक्कर का ही दो। इसी वजह से उसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा अदरक भी कस के, जब दूध बॉईल हो जाए उस टाइम पे अदरक भी कस के भी उसको दे सकते हो। चीनी की जगह आप इसमें अगर गुड़ डालोगे तो बहुत ज्यादा असरदार रहेगा। गुड़ भी बॉडी में गर्माहट लाता है और ठंड के लिए तो दी बेस्ट है। मतलब ठंड में काढ़ा जैसा बनता है ना, काढ़े का ही काम करता है। हमारे घर में वैसे भी जो काढ़ा बनता है उसमें हल्दी डाली जाती है, दूध डाला जाता है, अदरक डाला जाता है, इसको हम काढ़ा बोलते हैं। अगर सर्दी खांसी है तो उसमें ये बहुत ज्यादा फायदा करता है। लेकिन आपको कच्ची शक्कर, बच्चे को सर्दी है तो कच्ची शक्कर आप अवॉइड करिए देना। बात करते हैं 2 साल से बड़े बच्चों की। तो 2 साल से बड़े बच्चे, उनके लिए सारी रेमेडी काम करेगी, लेकिन एक एक्स्ट्रा रेमेडी भी आप अपना सकते हैं जो कि एक्चुअली बहुत ज्यादा असरदार है। शीतोपलादी चूर्ण आता है एक, मार्केट में मिल जाएगा बैद्यनाथ का या डाबर कंपनी का। तो शीतोपलादी चूर्ण क्या होता है, उसको जैसे कि आपने 1 चुटकी शीतोपलादी चूर्ण लिया, उसमें आप 1-2 बूंद शहद की मिला लीजिए और उसको ऐसे मिक्स कर लीजिए उंगली की हेल्प से। इसका मैंने एक सेपरेट वीडियो भी किया है। और बस उसको ऐसे उंगली में लेकर बच्चे को चटा दीजिए। इतना ज्यादा असरदार है वो। सीधे यहाँ पर ऐसा लगता है कि हाँ कुछ सिकाई टाइप की हो रही है, थोड़ी सी गर्माहट आ जाती है। इनफैक्ट ये आप लोग भी, बड़े लोग हैं जो, उनके लिए भी ये काम करता है। जैसे कई बार क्या होता है, बहुत ज्यादा खांसी की वजह से बहुत जलन होने लगती है, इतनी ज्यादा खांसी होती है, सूखी खांसी बोल सकते हो आप। कफ वाली खांसी है या नहीं है, दोनों में ये असरदार होता है। बस आपको क्या करना है, एक चुटकी लेना है, क्योंकि 2 साल का बच्चा, उसको इतना उससे ज्यादा नहीं देना है। 1 चुटकी में 1-2 ड्रॉप शहद की, जिससे कि वो थोड़ा सा अच्छे से मिक्स हो जाए, लिक्विड अच्छे से बन जाए। और बस उसको हाथ में लेके आपको चटा देना है बच्चे को रात को सोने से पहले। इसको दिन में मत दीजिएगा, क्योंकि इसके बाद पानी एक्चुअली अवॉइड किया जाता है, पानी नहीं देना होता है, क्योंकि पानी देंगे तो पूरा असर उसका खत्म हो जाएगा। जो भी मतलब गर्माहट है वो फिर से उसमें ठंडा पानी आ जाएगा, तो कुछ मतलब नहीं रहेगा। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा जरूर से। लेकिन इसका रिजल्ट जरूर आपको मिलेगा, बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। ये भी मैं अपनी बच्ची के लिए, इनफैक्ट अपने लिए भी अपनाती हूँ। अगर मुझे खांसी हो जाती है तो मैं यही करती हूँ। सो बस ये थी कुछ रेमेडी। अगर बच्चे को सर्दी खांसी है तो फल कोशिश करो मत दो, बनाना वगैरह अवॉइड करो, और थोड़ा सा गर्म खाना दो, सूप वगैरह दो बनाकर। पानी है जो वो बिल्कुल ठंडा मत दो, गुनगुना पानी, बॉइल्ड वाटर दो, लेकिन गुनगुना दो। ये थोड़ी सी चीजें जरूरी है अगर आपको कोल्ड कफ जल्दी सही करना है बच्चे का तो।
सो ये था आज का वीडियो। आई होप आपके लिए ये हेल्पफुल रहा होगा। इन रेमेडीज को आप अपना कर देखिएगा और मुझे बताइएगा इससे फर्क पड़ा है कि नहीं पड़ा है आपके बच्चे में। लेकिन रेमेडीज जो भी मैंने बताई है, कोई भी होम रेमेडी हो, जिसको इनिशियल स्टेज पे ही अगर आप अप्लाई करेंगे तो ये असरदार होती हैं। सो वीडियो को खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर वॉचिंग।